नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल टिप्स। मैं हूं रंजीत। तो आज हम बात करने वाले हैं मोंटे कैल्सी टैबलेट के बारे में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मोंटे कैल्सी टैबलेट क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफेक्ट है, उसके क्या डोजेज है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। साथ ही साथ जो बेल आइकन है जरूर दबाएं, जिससे जो आने वाला वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। दोस्तों, जो मोंटे कैल्सी टैबलेट है सन फार्मा कंपनी की आती है। इसके 10 टैबलेट की कीमत आपको 137 रुपीज है। ये आपको ऑल ओवर इंडिया किसी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल सकता है। दोस्तों, अगर इसी कंपोजिशन की बात की जाए तो इसके अंदर दो तरह की कंपोजिशन है। आपका मोन्टुकालास्ट और लिकोसिट्रीजिन टैबलेट होती है। ये बेसिकली आपको अगर साइनस की प्रॉब्लम है, काफी दिन से आपको जुकाम रहता है, आपको आंखों में जलन, आंखों में पानी और भी किसी भी तरीके की एलर्जी है तो उसमें काफी उपयोगी साबित होता है। अब इसे एक टैबलेट कंटिन्यू अगर काफी दिन से प्रॉब्लम है तो 2 से 3 दिन तक इसे ले सकते हैं। इसको एक रात में एक बार लेना होता है। नींद में से बिल्कुल न ले, क्योंकि इससे थोड़ी बहुत नींद की भी नींद आ सकती है। तो आप इसे जब भी लें रात में लें। ये दोस्तों, ये अगर आपको खांसी वगैरह होता है तो कब से आपके साथ इस टैबलेट को आप यूज कर सकते हैं। जैसे 12 साल से छोटे बच्चों को इसे बिल्कुल न दे। अगर 12 साल से छोटे बच्चों को ये प्रॉब्लम है तो इसके लिए सिरप उपलब्ध है। अब इसे डॉक्टर की सलाह से आप इसे सिरप दे सकते हैं। साथ ही साथ जो गर्भवती महिलाएं हैं, साथ ही और उनको जो हाई बीपी की प्रॉब्लम है, किडनी और लीवर की जो दवाइयाँ खाते हैं उनको ये भी दवाइयाँ जो है डॉक्टर की सलाह से लेनी चाहिए। साथ ही साथ ये बता दूं कि काफी इफेक्टिव मेडिसिन है। ये अगर आपको ये दिक्कत काफी दिनों से है तो अब इसे लें। फिर आप देखेंगे कि आपको जो प्रॉब्लम है, जो साइनस की एलर्जी की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, ये मेरे वीडियो कैसा लगा, आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। साथ ही साथ लाइक का एक बटन जरूर दबाएं। एक बार आपको और याद दिला दूं, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आपने मेरा वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।